तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम है अजय और आप देख रहे हैं गवर्नमेंट जॉब्स एनालिसिस। तो दोस्तों, जैसे कि आपको पता है कि मैं हर बार एक जॉब अपडेट लेकर आता हूँ आपके लिए, ठीक है। तो दोस्तों, आपको जैसे कि पता है कि हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल के लिए और हेड कांस्टेबल चाहे कम्युनिकेशन हो चाहे क्लरिकल की जॉब हो, जैसे कि आपको पता है कि मैंने अपनी पिछली वीडियोज़ में अपलोड किया था कि हेड कांस्टेबल एसएसबी में निकली है पोस्ट। तो उसमें टाइपिंग ली जाती है, यानी कि 35 वर्ड्स पर मिनट इन इंग्लिश एंड 30 वर्ड्स पर मिनट इन हिंदी। तो आज मैं आपको लाइव डेमो देने वाला हूँ दोस्तों, लाइव डेमो देने वाला हूँ कि मेरी स्पीड कितनी है और आपको कौन कौन से आए हैं आपको शॉर्टकट्स और ट्रिक्स अपनाने हैं वहाँ पे, ठीक है। तो क्या आपको एक्यूरेसी ज़्यादा चाहिए होती है उनको, या फिर आपकी स्पीड ज़्यादा चाहिए होती है उनको, या फिर 35 वर्ड्स पर मिनट है आपके, अगर 38 आ रहे हैं तो क्या होगा, अगर आपके 90 वर्ड्स पर मिनट आ रहे हैं तो क्या होगा, अगर आपके 35 वर्ड्स पर मिनट आ रहे हैं तो क्या होगा। सब कुछ बातें डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको अपना लाइव डेमो देने वाला हूँ, मेरी स्पीड कितनी है, ठीक है। तो शुरू करते हैं, ठीक है। तो शुरू करने वाला हूँ मैं अभी, तो ध्यान दीजिएगा। कुछ नहीं कटेगा, ठीक है, कुछ नहीं काटूंगा मैं। काफ़ी समय के बाद कर रहा हूँ एक्चुअली ना, इसलिए थोड़ी सी मुझसे गलतियाँ हो रही हैं क्योंकि काफ़ी समय से टाइपिंग नहीं किया। तो दोस्तों, यहाँ पे मैंने कंप्लीट कर चुका हूँ और मुझे लगता है कि गलतियाँ बहुत हुई हैं, ठीक है। तो ये देखिए, मेरी स्पीड जो है 47 और एक्यूरेसी 83। दोस्तों, मैं आपको बताऊं कि मैंने काफ़ी समय के बाद टाइपिंग की है, बट इसलिए मुझे थोड़ी सी गलती हुई है मेरी टाइपिंग में। बट दोस्तों, आपको मैं ये बताऊं, ये जो नेट स्पीड लिखा हुआ है, ये नेट स्पीड, ठीक है, 47 पर मिनट वर्ड पर मिनट, ये चाहे आपकी 35 हो, चाहे आपकी 90 हो, चाहे आपकी 250 हो, कोई रिलेशन नहीं है। आपकी 35 वर्ड्स पर मिनट होनी चाहिए, इसकी ज़्यादा होगी तो कोई एडवांटेज नहीं मिलेगा। नेक्स्ट बात करता हूँ एक्यूरेसी। तो दोस्तों, एक्यूरेसी आपकी होनी चाहिए 85%। जी हाँ, 85% होनी चाहिए, ठीक है। 85% अगर होगी तो आपको फ़ायदा मिलेगा, आप क्वालिफाई कर जाओगे। मेरी सिर्फ 2% थी क्योंकि मैंने काफ़ी समय से टाइपिंग नहीं की है, ठीक है। मेरी स्पीड दोस्तों, जब मैं टाइपिंग करता था उस समय मेरी स्पीड थी 88 वर्ड्स पर मिनट, सच कह रहा हूँ, और उस समय मेरी एक्यूरेसी थी 94, ठीक है। आपको मैं बहुत जल्द एक और डेमो दूंगा क्योंकि एक्चुअली मैं अब सब स्टार्ट करने वाला हूँ टाइपिंग, ठीक है। तो ये होता है। और एक और बात बताऊँ, ठीक है, कि इसका जो होता है टाइपिंग का, जो वहाँ पे सॉफ्टवेयर होता है जहाँ पे आप एग्ज़ाम देते हो, उनका अपना ही डिपार्टमेंट का होता है। जैसे कि मैं सीआरपीएफ का गया था जलंधर में, हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल का देने, 606 पोस्ट थी। तो उसमें क्या हुआ था कि उन्होंने अपना ही एक सॉफ्टवेयर बना रखा था सीआरपीएफ के नाम से। उस पर हमने अपना रोल नंबर, नाम और डेट ऑफ बर्थ लिखा, लॉगिन किया, तो हमारे सामने एक पेज खुल गया, एक खाली वर्ड पैड सा खुल जाता है। उसमें क्या होता है कि आपका जो बैक स्पेस होता है उसको लॉक कर रखा होता है, ठीक है। बैक स्पेस को लॉक कर रखा होता है, ये थोड़ा सा डिसएडवांटेज है दोस्तों। और हाँ, एक और बात बताऊं, जैसे कि आपको पता है कि स्क्रीन के ऊपर दिख रहा था जो मैंने लिखना, वो मैं देखकर लिख रहा था स्क्रीन के ऊपर से। तो दोस्तों, आपको ऐसा नहीं मिलेगा, आपको हार्ड कॉपी मिलेगी, ठीक है। सॉफ्ट कॉपी नहीं मिलेगी, आपको हार्ड कॉपी मिलेगी। आपको एक कागज़ दे देंगे, उसको देख के लिखना है, ठीक है। वो उसको देख के वही लिख सकता है जो भी बंदा कीबोर्ड को देख के नहीं लिखता है। आपकी अगर प्रैक्टिस होगी तो आप कागज़ को देख के नीचे टाइप कर सकते हो, ठीक है। बाकी आपके ऊपर डिपेंड करता है। और एक और बात दोस्त मैं ये बताऊं कि ये लेखे में आप ये गलत फहमी में मत रहना कि स्पीड में वहाँ पे ज़्यादा चाहिए होती है, अगर मैं इतनी स्पीड कर दूंगा उतनी कर दूंगा तो वो हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है। 85% एक्यूरेसी, 35 वर्ड्स पर मिनट इन, ठीक है, स्पीड होनी चाहिए इन इंग्लिश में। टाइम आपको वहाँ पे मिलेगा 10 मिनट का, ठीक है। 10 मिनट में यानी 350 वर्ड आपने करने हैं।
और स्पीड आपकी इतनी होनी चाहिए, और साथ में एक्यूरेसी आपके 85 से ऊपर हो तो बेटर है यार। ठीक है, सिर्फ ये क्वालिफाइंग इन नेचर होता है। ओके, सिर्फ क्वालिफाइंग इन नेचर है। तो आशा करता हूँ आपको मेरी इन्फॉर्मेशन बिल्कुल सही लगी दोस्तों। तो इसी तरह से आपका टाइपिंग टेस्ट वहाँ पे लिया जाएगा, आपको कागज़ दिया जाएगा, उसके ऊपर आपको लिखा होगा, उसके ऊपर अक्षर लिखे होंगे, काफ़ी सारे वर्ड लिखे होंगे, उसको देख के आपको लिखना है। ठीक है दोस्तों, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, सब्सक्राइब करना मत भूलना। जय हिंद, जय भारत।